हेलो दोस्तों, एलजी का फ्रिज 2026 मॉडल ज़बरदस्त मॉडल है। ये एलजी में फ्लोवर में है, 1 स्टार कंपनी का है। लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल पे हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करें। ये देख सकते हैं फ्लोवर का है ये एलजी का 1 स्टार फ्रिज। हैंडल काफ़ी मस्त है, एलजी कंपनी देख सकते हैं। या ये देखिए हैंडल ही काफ़ी ज़बरदस्त लंबा में है। लॉक सिस्टम भी दिया हुआ है इसमें, देख सकते हैं। नज़दीक से दिखा रहे हैं हम आपको। ये साइड का लुक देख लीजिए सर, कितना ही मस्त है। और देख सकते हैं ये मस्त पेंट लगा हुआ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ज़बरदस्त लुकिंग है। नीचे का देखिए और भी ऊपर साइड का देखिए। फ्रंट का ये हो गया आपका, ये साइड का देख सकते हैं। नाइस है, मतलब लुक है। आप इसको परचेज